Hey, there is something you definitely don't want to miss. Those 2 or 3 marks questions on file handling can make or break your grades. But fear not, I'm here to equip you with the knowledge and skill you need to tackle them like a pro. Hi, welcome back. Hope you are doing good. It's me, Pradnya, with the video on the file-based searching and counting programs. In the previous video, we tackled MCQs on file handling. We ace those MCQs together, so give yourself a pat on the back. Now, in this video, together, we will explore the various coding techniques to search data in the file and count their occurrences. These type of questions will be generally on the text file. In the section C, you will be surely getting one question for 3 marks that will be with the choice. There are chances of getting this type of question in 2 marks also. By the end of this video, you will have the tool to confidently answer those questions and score those precious marks. Alright then, get ready to level up your coding skill. I will see you on the other side. In the previous video, we solved the questions from the section A. Now there will be some questions in the section C for 3 marks. These questions will be generally based on the text file and you will have choice for that. So in this video, we are going to cover the questions for 3 marks in which we have to write the code based on the text file. Generally, the questions will be based on counting or printing. In counting, we have to sometimes count the specific words or we have to count the lines also. And in case of printing, we have to print the line with the specific word or character. Let's read the first question. We have one text file name info.txt. हमें एक user defined function बनाना है count vowel जो content read करेगा file के और हमें count करना है कि उसमें कितने vowels है. ये question काफी important है और 23-24 के sample question paper में भी है. So according to the instructions हमने function बना लिया. The first step is to open the text file. For that we have used read mode. अब हमें data read करना है जिसके लिए हमने use कर लिया है read function. Read function से whole content file के read हो जाते हैं. तो हमें file data मिल गया इस variable में. जो file का data हमें मिला है उसका हर एक character हम traverse कर रहे होंगे using for loop. Traverse करते हुए हर एक character हम check करेंगे कि वो A E I O U है क्या. अगर इसमें से एक भी है तो हम उसे प्लस करते हुए जाएंगे काउंट वेरिएबल में जो कि हमने स्टार्टिंग में इनिशियलाइज किया था 0. तो जैसे भी हमें कैरेक्टर मिलेगा वो ऐड होता जाएगा. ये प्रोसेस हम होल डेटा के लिए अप्लाई करेंगे. फाइनली हम उसे प्रिंट कर देंगे. तो आप इसे मैसेज के साथ भी प्रिंट कर सकते हैं. फाइल के साथ वर्क करते हुए तो हमें पता है कि लास्ट में हमें उसे क्लोज करना होता है, तो हमने उसे क्लोज कर दिया. ये तो था हमारा यूजर डिफाइंड फंक्शन जिसे हमें कॉल करना होता है, जो हमने कॉल कर लिया है. एज वी वॉन्टेड टू चेक द आउटपुट ऑफ द प्रोग्राम वेदर इट इज़ गिविंग परफेक्ट आंसर और नॉट, हमने फाइल क्रिएट कर ली है. आप डायरेक्ट नोट पैड में जाके कुछ कॉन्टेंट उसमें राइट कर लीजिए और सेम नाम से इसे सेव कर दीजिए. तो हमारी info.txt क्रिएट हो जाएगी. लेट्स एग्जीक्यूट दिस कोड. हमें आंसर मिल रहा है 10. क्योंकि इस इन्फो फाइल में हमने कुछ इस तरह का डेटा लिखा है. अगर आपका डेटा कुछ डिफरेंट है तो आपको काउंट भी डिफरेंट मिल रहा होगा. ये ए ई आई ओ यू को काउंट कर रहा है. सो फॉलो द सेम स्ट्रेटेजी इफ़ यू वॉन्ट टू काउंट समथिंग फ्रॉम द टेक्स्ट फाइल. फर्स्ट वी हैव टू रीड डेटा एंड देन वी हैव टू ट्रैवर्स इट. ट्रैवर्स करते हुए हमें उसे कंपेयर करना है कि जो चाहिए वो हमें मिल रहा है क्या. हमें सर्च करना है और फिर हम उसे ऐड करते हुए जाएंगे. तो इस तरह हम उसे काउंट कर रहे होंगे. होप आपको ये प्रोग्राम समझ में आ गया होगा. हम और एक प्रोग्राम प्रैक्टिस कर लेते हैं. वी हैव वन टेक्स्ट फाइल नेम story.txt. हमें फंक्शन बनाना है काउंट एंड. एंड यूजिंग फंक्शन काउंट एंड हमें काउंट करना है ऑकरेंस ऑफ द वर्ड एंड. जब हम एंड सर्च करेंगे तो ये कैपिटल में हो सकता है, स्मॉल केस में हो सकता है या इस तरह ये टाइटल केस में भी हो सकता है. अगर आपको ये कोड आता है तो आप वीडियो को पॉज करके इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं. वी वॉन्ट टू क्रॉस चेक द आउटपुट ऑफ द प्रोग्राम. फॉर दैट वी हैव क्रिएटेड story.txt. आप नोट पैड में जाके कुछ भी टाइप कर लीजिए जिसमें ये एंड वर्ड्स होंगे. तो इसका कोड समझ लेते हैं. द फर्स्ट स्टेप इज़ टू ओपन द फाइल. हमने डेटा तो रीड कर लिया. रीड फंक्शन से हमारे पास तो कंप्लीट डेटा आ गया है.
फाइल में तो आप देख सकते हैं कि ये कंप्लीट लाइन है, लेकिन हमको उस लाइन में से सिर्फ वर्ड्स चाहिए है जो हम कंपेयर करेंगे एंड के साथ। तो वर्ड्स को सेपरेट करने के लिए हमने यूज़ किया है स्प्लिट फंक्शन। बाय डिफॉल्ट स्प्लिट फंक्शन स्प्लिट करता है बेस्ड ऑन स्पेस, तो स्प्लिट फंक्शन से ये जो वर्ड है ये तो स्प्लिट हो गए है। अब हम इसे कंपेयर करेंगे कि ये एंड में से कुछ है क्या। ये स्प्लिट किए हुए वर्ड्स को हम अब ट्रैवर्स करेंगे यूजिंग फॉर लूप, इसलिए हम ट्रैवर्स कर रहे हैं वर्ड में जो कि हमारे स्प्लिट हुए वर्ड्स है। तो स्प्लिट किए हुए वर्ड में हम कंपेयर करेंगे कि हमारा वर्ड इसमें से कुछ एक है क्या, कैपिटल एंड, स्मॉल केस एंड और इस तरह का एंड। अगर है तो हम उसे ऐड करते हुए जाएंगे। तो इनिशियली तो ये ज़ीरो रहेगा, अगर हमें कोई वर्ड मिलता है तो वन ऐड हो जाएगा। इस तरह इट विल कीप ऑन एडिंग और फाइनली हम उसे प्रिंट कर देंगे। ये यूज़र डिफाइंड फंक्शन था तो हमने उसे कॉल कर लिया है। ये जो फाइल डेटा हमने राइट किया है इसमें एंड 3 टाइम्स है तो हमें आंसर मिल रहा होगा 3। हम यहाँ पे डिफरेंट केस वाले एंड ऐड करके भी देख लेते हैं ताकि हमें पता चल जाएगा ये तीनों टाइप के एंड को काउंट कर सकता है। ये स्मॉल केस है, ये कैपिटल है और ये मिक्स्ड केस है। लेट्स एग्जीक्यूट एंड चेक आउट, वी आर गेटिंग 3, सो ऑल 3 एंड्स इज गेटिंग काउंटेड। हमने यहाँ पे भी सेम स्ट्रेटेजी फॉलो की है, हमने डेटा रीड कर लिया फिर उसे ट्रैवर्स करके सर्च कर लिया। प्रैक्टिस के लिए हमारे पास और एक क्वेश्चन है क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट। सो द फाइल इज सेम स्टोरी डॉट टीएक्सटी बट नाउ वी हैव टू राइट द फंक्शन विच विल काउंट द वर्ड्स स्टार्टिंग विथ स्मॉल टी और कैपिटल टी। यहाँ पे भी हम सेम लॉजिक अप्लाई करेंगे, जब भी आपको वर्ड काउंट करना है या लेटर काउंट करना है तो हमें उसे स्प्लिट करना ही होगा। अगर आपको ये समझ में आ गया है तो वीडियो पॉज करके ट्राई कीजिए। फाइल को ओपन करके डेटा रीड करके हमने स्प्लिट कर लिया है। स्प्लिट करने के बाद तो आपको पता है हमें वर्ड्स ऐसे सेपरेट आउट मिल रहे होंगे। इस वर्ड्स में हम ट्रैवर्स कर रहे हैं यूजिंग एक्स वेरिएबल, तो एक्स में हमारे पास होल वर्ड है इसलिए हम लिख रहे हैं एक्स ऑफ 0 इज इक्वल्स टू टी। हमें सिर्फ पहला ही कैरेक्टर चेक करना है वो कैपिटल टी है या स्मॉल टी है क्या, इसलिए हम इस तरह का इफ़ लिख रहे हैं। अगर कैपिटल टी या स्मॉल टी हमें मिल जाता है तो हम उसे ऐड कर लेंगे। बाकी सारे स्टेप से तो आप फैमिलियर है ही। तो इस फाइल में चेक कर लेते हैं कि हमारे पास कितने वर्ड्स हैं जो टी से स्टार्ट हो रहे हैं। फर्स्ट वर्ड तो स्टार्ट हो रहा है, ये हो गया 1, ये है 2, नेक्स्ट लाइन में हमें मिल रहा है 3। अगर फोर्थ लाइन चेक करते तो ये एक वर्ड है जो स्टार्ट हो रहा है टी से और ये है 5th वर्ड, तो हमें आंसर मिल रहा होगा 5। लेट्स एग्जीक्यूट एंड चेक आउट द आंसर, यू कैन सी हियर वी आर गेटिंग सेम आंसर 5, सो दिस कोड इज ऑल्सो वर्किंग परफेक्टली फाइन। इस तरह आपको भी इसे ट्राई करना है। ओके, देयर इज वन मोर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, लेट्स चेक आउट। हियर इज द कॉन्टेंट ऑफ द फाइल, वी हैव टू काउंट द वर्ड्स एंडिंग विद द डिजिट। लुक एट द कॉन्टेंट, वी हैव वन वर्ड एंडिंग विद द डिजिट, there is one more word and in the next line there are two words which are ending with the digit that we have to count, so our output should be number of words ending with the digits. Now let's think how to do it. ये clearly बोल रहा है कि words है तो हमें तो split करना ही होगा, तो ये तो task हमारा हो गया। split करके words तो separate out हो गए, हमें interest है इन words में जो end हो रहे हैं digits से। हमारा काम हो जाएगा अगर हम लास्ट कैरेक्टर को चेक कर लेंगे कि वो डिजिट है क्या। तो लास्ट कैरेक्टर हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं, हमें इस वर्ड का लास्ट कैरेक्टर तो निगेटिव इंडेक्सिंग से मिल जाएगा। अब हम इसे चेक करना है कि ये डिजिट है क्या, उसे हम कैसे करेंगे। हम यूज़ करेंगे मेंबरशिप ऑपरेटर का और यहाँ पर हम सारे डिजिट्स लिख देंगे। तो जो भी वेरिएबल हम यहाँ ले रहे हैं उससे हमें लास्ट कैरेक्टर यानी डिजिट मिल रहा होगा, फिर ये यहाँ पे चेक करेगा कि इस सीक्वेंस में ये अवेलेबल है या नहीं। अगर है तो हम उसे काउंट करते हुए जाएंगे। तो इस तरह हमें स्प्लिट करना है और चेक करना है। अगर आपके पास और भी कोई लॉजिक है तो वो आप अप्लाई कर सकते हैं। वन प्रोग्राम कैन बी रिटन इन अ डिफरेंट वे।
सो लेट्स चेक आउट द कोड। हमने फाइल को ओपन कर लिया, रीड कर लिया और उसे स्प्लिट भी कर लिया। अब हम उसे एक्सेस करेंगे जो वर्ड्स हमारे स्प्लिट हो गए हैं। x माइनस वन से हमें उस वर्ड का लास्ट कैरेक्टर मिल जाएगा। फिर हम उसे चेक कर रहे हैं कि वो प्रेजेंट है क्या इस गिवन सीक्वेंस में। हमने यहाँ पे सारे डिजिट्स लिख लिए हैं 0 to 9। अगर वो डिजिट होगा मतलब वो सीक्वेंस में प्रेजेंट होगा तो हम उसे प्लस करते हुए जाएंगे। इस तरह हमें वो वर्ड्स मिलेंगे जो डिजिट्स में एंड हो रहे हैं। फाइनली वी आर प्रिंटिंग इट। क्लोज करना तो हमें भूलना नहीं है और हमें कॉल भी करना है क्योंकि ये यूज़र डिफाइंड फंक्शन है। वी आर गेटिंग द करेक्ट आउटपुट बिकॉज द नंबर ऑफ वर्ड्स एंडिंग विद डिजिट्स आर 4। तो हमारे पास अगर कोई रेंज है चेक करने के लिए तो हम यूज़ करेंगे इन ऑपरेटर। देयर इज़ वन मोर क्वेश्चन, लेट्स फाइंड आउट दैट। हियर इज़ द कॉन्टेंट ऑफ द टेक्स्ट फाइल। हमें लिखना है यूज़र डिफाइंड फंक्शन डिस्प्ले वर्ड्स, जिसमें हम प्रिंट कर रहे होंगे वर्ड्स जिसकी लेंथ 3 से ज़्यादा है। नाउ वी आर नॉट काउंटिंग, वी हैव टू प्रिंट इट। इफ़ यू नो द कोड फॉर दिस प्रोग्राम, पॉज द वीडियो एंड डू इट योर सेल्फ। जब भी प्रोग्राम में हमें वर्ड्स पे वर्क करना होगा तो हम तो पहले कर रहे होंगे उसे स्प्लिट। सबसे पहले हम फाइल को ओपन कर लेंगे और उसे स्प्लिट कर लेंगे। स्प्लिट करने से हमें ये वर्ड्स सेपरेट मिल जाएंगे, फिर हम उसे कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं। इस प्रोग्राम में हमें प्रिंट करने हैं वर्ड जिसकी लेंथ ग्रेटर देन 3 है, तो हम इस वर्ड को ले लेंगे किसी वेरिएबल में और चेक कर लेंगे कि उसकी लेंथ ग्रेटर देन 3 है क्या। अगर है तो हम उस वर्ड को प्रिंट करेंगे। हमें यहाँ काउंट नहीं करना है, हमें प्रिंट करना है। लेट्स चेक आउट द कोड। हमने फाइल ओपन करके रीड कर लिया कॉन्टेंट को, फिर उसे स्प्लिट कर दिया। हर एक वर्ड को हम कर रहे होंगे एक्सेस और चेक करेंगे उस वर्ड की लेंथ ग्रेटर देन 3 है क्या। अगर है तो हम उसे प्रिंट कर देंगे। हर एक वर्ड को अगर हम प्रिंट करेंगे तो हर एक वर्ड तो आ जाएगा न्यू लाइन में, नेक्स्ट लाइन में वो प्रिंट हो रहा होगा। इसलिए हमने यहाँ पे यूज़ किया है एंड पैरामीटर, ताकि सारे वर्ड्स हमें एक लाइन में मिल जाए, क्योंकि हमें इस तरह का आउटपुट चाहिए है। फिर हमने फाइल को क्लोज कर दिया और हम कॉल कर रहे हैं फंक्शन को। जब हम उसे एग्जीक्यूट करेंगे हमें रिक्वायर्ड आउटपुट मिल रहा होगा। अगर हमें आउटपुट चेक करना है तो आप नोटपैड ओपन करके फाइल के कंटेंट उसमें टाइप कर लीजिए। हम चेक कर लेते हैं आउटपुट। हमें रिक्वायर्ड आउटपुट मिल रहा है, इसमें सारे वर्ड्स की लेंथ ग्रेटर देन 3 है जो हमें प्रिंट करना था। अगर हमने ये एंड पैरामीटर रिमूव कर दिया तो आप देख सकते हैं सारे वर्ड्स नेक्स्ट लाइन में प्रिंट हो रहे हैं जो हमें नहीं चाहिए है। इसलिए हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं एंड पैरामीटर। हमने अब तक जो भी क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उसमें हमने रीड फंक्शन का यूज़ किया है, विच इज़ यूज टू रीड द एंटायर कंटेंट ऑफ द फाइल। लेकिन अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, यहाँ तो हमारे पास एक फाइल है जिसके हमें नंबर ऑफ लाइन्स काउंट करना है। अगर हमें ये कोड लिखना है तो हम रीड फंक्शन का यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि रीड तो पूरा डेटा रीड कर लेगा तो हमें तो नंबर ऑफ लाइंस नहीं मिलेंगे। तो इस केस में हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास एक फंक्शन होता है रीड लाइन, हम इसे यूज़ कर सकते हैं। ये लाइन बाय लाइन डेटा रीड करता है। ये तो हुआ फर्स्ट ऑप्शन। रीड लाइन के साथ हमारे पास और एक ऑप्शन है टू यूज़ फॉर लूप। हम एक वेरिएबल ले लेंगे फॉर लूप के साथ और ये एक्सेस करेगा फाइल पॉइंटर को, तो इससे भी हम लाइन बाय लाइन डेटा रीड कर सकते हैं। Whichever option you feel easy, you can go ahead. तो इसका कोड हम देख लेते हैं। हमने सबसे पहले फाइल को ओपन किया इन द रीड मोड और फॉर लूप का यूज़ करते हुए हम एक्सेस कर रहे हैं ईच लाइन ऑफ द फाइल यूजिंग फाइल पॉइंटर। हमें काउंट करना है, इसलिए हमने एक वेरिएबल इनिशलाइज कर लिया जो इंक्रीमेंट होते रहेगा हर एक लाइन रीड होने के बाद। तो फर्स्ट लाइन रीड हुई, फिर 1 ऐड हुआ, फिर सेकेंड लाइन रीड होगी, फिर 1 ऐड होगा, फिर थर्ड लाइन रीड होगी, फिर 1 ऐड होगा। इस तरह हमें इसका काउंट मिल जाएगा। हमारे पास यहाँ पे 3 लाइन है तो हमें आउटपुट मिलना चाहिए 3, और ये हमारा रिक्वायर्ड आउटपुट है जो हमें मिल रहा है। हम चेक कर लेते हैं कि हमें रिक्वायर्ड आउटपुट मिल रहा है कि नहीं। हमें नंबर ऑफ लाइन्स 3 मिल रहे हैं। सो यूजिंग फॉर लूप यू कैन एक्सेस द डेटा ऑफ द फाइल लाइन बाय लाइन। होप आपको कोड समझ में आ रहा है। हम कुछ और क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेते हैं जो लाइंस पे बेस्ड है। तो ये हमारी टेक्स्ट फाइल है, हमें लिखना है लॉन्ग लाइंस फंक्शन। हमें ऐसे लाइंस डिस्प्ले करने हैं जिसमें एटलीस्ट 10 वर्ड्स होंगे। तो सबसे पहला टास्क तो हमारा ये है कि हमें इस होल लाइन को एक्सेस करना है।
तो वो तो हम कर लेते हैं यूजिंग फॉर लूप। हम फॉर लूप का यूज़ करेंगे और फाइल पॉइंटर के साथ हम इस लाइन को एक्सेस कर लेंगे। हमें लाइन तो मिल गई, इसके वर्ड्स हमें अब सेपरेट आउट करने हैं ताकि हम काउंट कर सके। तो स्प्लिट का यूज़ करते हुए हम इसके वर्ड सेपरेट आउट कर रहे होंगे। ये हमें एक लिस्ट के फॉर्मेट में मिल जाएगा, यानी हमें इस तरह की कुछ लिस्ट मिलेंगी जिसमें ये सारे वर्ड सेपरेट हो जाएंगे। फिर हम यूजिंग लेंथ फंक्शन इसकी लेंथ निकाल लेंगे। अगर इस लिस्ट में ग्रेटर देन इक्वल्स टू 10 वर्ड्स है तो हमें ये लाइन चाहिए है, जो लाइन हमें मिल रही है लाइन वेरिएबल में। तो हम इस लाइन को फिर प्रिंट कर लेंगे। तो हमने लाइन एक्सेस कर ली, उसको स्प्लिट किया। स्प्लिट करने के बाद उसके वर्ड्स काउंट किए। अगर वर्ड्स ग्रेटर देन इक्वल्स टू 10 है तो हमें वो लाइन प्रिंट करना है। तो इसका कोड चेक कर लेते हैं। फाइल को रीड मोड में ओपन करते हुए हमने उसके हर एक लाइन को एक्सेस कर लिया। फिर स्प्लिट फंक्शंस के उसके वर्ड सेपरेट आउट कर लिए, उसकी लेंथ कैलकुलेट कर ली कि 10 से ज़्यादा है क्या। अगर है तो वो लाइन तो हमें प्रिंट करना है। इट्स टाइम टू डेमोन्स्ट्रेट द एक्चुअल आउटपुट। यू कैन सी हियर वी आर गेटिंग द रिक्वायर्ड आउटपुट। सो इन दिस वे यू हैव टू स्प्लिट, चेक एंड प्रिंट। वी हैव वन मोर क्वेश्चन बेस्ड ऑन द सेम कंसेप्ट विच इज़ इन द सैम्पल पेपर ऑल्सो, द रिसेंट वन। We have one text file name alpha.txt with some text in it, and we need to write one function which will display those lines which begin with the word you. हमने कुछ random data के साथ alpha.txt file create कर ली है। इसमें आप देख सकते हैं कुछ sentences you के साथ start हो रहे हैं, वही sentence हमें print करना है। सेम कंसेप्ट अप्लाई करते हुए हमें लाइन बाय लाइन रीड करना है। फिर हमें वर्ड्स को स्प्लिट करना होगा क्योंकि हमें वर्ड चेक करना है विथ यू। स्प्लिट करने के बाद हम उसे चेक कर रहे होंगे। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए पॉज करके। होप आपने इसका कोड ज़रूर ट्राई किया होगा। तो हम इसे चेक कर लेते हैं। हमने फाइल को रीड कर लिया। फॉर लूप से हम उसकी हर एक लाइन को एक्सेस कर रहे हैं। स्प्लिट फंक्शन से हमने उस लाइन को स्प्लिट कर दिया। स्प्लिट करने के बाद तो हमें पता है हमें हर एक वर्ड सेपरेट आउट होके मिल जाता है। तो फर्स्ट वर्ड तो हमारा है यू। हमें ये चेक करना है कि लिस्ट का फर्स्ट वर्ड यू है क्या। तो हम उसे चेक कर रहे हैं। जो हमें लिस्ट मिली है स्प्लिट होने के बाद, उसका जीरोथ इंडेक्स मतलब फर्स्ट वर्ड इज इक्वल्स टू यू है क्या। अगर यू है तो हमें वो होल लाइन प्रिंट करना है। होल लाइन हमें मिल रही है इस वेरिएबल में, तो हमने उसे प्रिंट कर दिया। एंड पैरामीटर का तो यूज़ आपको पता ही होगा। जब भी हम लाइन बाय लाइन डेटा रीड करते हैं, हर एक लाइन के बाद हमें एक एम्प्टी लाइन मिल रही होगी, तो वो लाइन सप्रेस करने के लिए हमें यूज़ करना होता है एंड पैरामीटर। सो इट्स द टाइम टू चेक आर आउटपुट। हमें वो दो लाइंस मिल रही है जो यू के साथ स्टार्ट हो रही थी। अगर हमने ये एंड पैरामीटर रिमूव करके देखा तो हम देख सकते हैं हमें एक एम्प्टी लाइन मिल रही है हर एक लाइन के बाद। अगर हमें ये नहीं चाहिए तो हमें ये एंड पैरामीटर यहाँ पे रखना होगा। होप आपको कोड लिखने में मज़ा आ रहा है और समझ में भी आ रहा है। हमें कुछ क्वेश्चंस इवन 2 मार्क्स में भी मिल रहे होंगे जो कि टेक्स्ट फाइल पे बेस्ड होते हैं। यू कैन स्कोर फ्रॉम 10 to 15 marks फ्रॉम दिस चैप्टर। सो वी विल प्रैक्टिस ऑल द टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, सो इट विल बी ईजी फॉर यू टू परफॉर्म वेल इन द एग्जाम। देर इज़ वन मोर फंक्शन वी हैव टू राइट, ईटी काउंट। अब इसमें हमें क्या करना है, हमें कुछ तो काउंट करना है, वो चेक कर लेते हैं। हमारे पास एक टेक्स्ट फाइल है जिसमें से हमें अल्फ़ाबेट्स ई और टी इंडिविजुअली काउंट करना है, जिसमें हमें स्मॉल केस भी इंक्लूड करना है। तो ये हमारा डेटा है और जब हम आउटपुट चेक करते हैं तो हमें पता चलता है कि ई कितने बार इस डेटा में अवेलेबल है, वो चेक करना है, स्मॉल केस और अपर केस भी। इसी तरह हमें टी भी चेक करना है। तो इसका लॉजिक क्या होगा, सबसे पहले हमें तो हर एक लाइन को एक्सेस करना है जो हम फॉर लूप के साथ कर सकते हैं। फॉर लाइन कोई भी हम एक वेरिएबल ले लेंगे जो fp के साथ एक्सेस करेंगे। अब हमें लाइन तो मिल गई है, लाइन में हमें ई काउंट करना है, तो ई को सर्च करना पड़ेगा। तो वो तो हमें कैरेक्टर बाय कैरेक्टर ही करना होगा। तो अगेन हमें एक फॉर लूप लगेगा जो हर एक कैरेक्टर को लाइन में चेक करेगा। तो इन लाइन हमें लिखना होगा, फिर हम उसे चेक कर लेंगे। और काउंट करने का कंसेप्ट तो आपको पता ही है, एक वेरिएबल लेके हम ऐड करते हुए जाएंगे। तो कुछ तरह इसका कोड होगा। हमने पहले ओपन कर लिया, दो वेरिएबल हमने इनिशियलाइज कर लिए हैं, एक ई काउंट करने के लिए और एक टी काउंट करने के लिए।
हम लाइन को एक्सेस कर रहे हैं, लाइन बाय लाइन हमें डेटा मिल रहा है, फिर हम हर एक कैरेक्टर को एक्सेस करेंगे और हम चेक करेंगे कि वो कैरेक्टर ई कैपिटल या स्मॉल है क्या। अगर है तो हम उसे ऐड करते हुए जाएंगे। इसी तरह हम टी को भी चेक करेंगे और लास्ट में दोनों को प्रिंट कर लेंगे, तो ये हमें रिक्वायर्ड आउटपुट मिल रहा होगा। नंबर ऑफ ईज आर 6 एंड नंबर ऑफ टीज आर 9। आप इसे काउंट करके भी देख सकते हैं। When we executed the program, you can see here our program is displaying the perfectly correct answer. Hope आपको ये कोड समझ में आ गया होगा। We have practiced lot of questions. Now I think you are pretty confident in solving this type of question. How to access the file, how to split the data and how to check that. तो लास्ट क्वेश्चन के साथ हम अपने प्रैक्टिस को और परफेक्ट बनाते हैं। हमें लिखना है काउंट लाइन्स फंक्शन, जिसमें हमें डिस्प्ले करने हैं लाइन्स जो स्टार्ट नहीं हो रहे हैं विथ वॉवेल। तो चलिए देखते हैं डेटा टेक्स्ट फाइल का क्या दिया है। वॉवेल तो आपको पता है ए ई आई ओ यू होते हैं, तो हमें ऐसे लाइन प्रिंट करना है जो वॉवेल के साथ नहीं स्टार्ट हो रही है। ये तो स्टार्ट हो रही है ए के साथ, ये भी स्टार्ट हो रही है ए के साथ जो कि वॉवेल है, तो ये जो स्टेटमेंट है ये वॉवेल के साथ स्टार्ट नहीं हो रही है, तो हमारा आउटपुट ये होना चाहिए। तो हमें लाइन को प्रिंट नहीं करना है, हमें काउंट करना है कि ऐसे कितने लाइन्स हैं। होप आपने इस कोड को ज़रूर ट्राई किया होगा और करेक्ट भी होगा। इसे शॉर्ट में समझ लेते हैं। हमने फाइल को ओपन कर दिया रीड मोड में, हमें काउंट करना है इसलिए हमने एक वेरिएबल को इनिशियलाइज कर दिया ज़ीरो के साथ। अब हम हर एक लाइन को एक्सेस कर रहे हैं, तो हमें फर्स्ट लाइन यहाँ पे मिल गई है। जो लाइन हमें मिल गई है उस लाइन का हम 08 इंडेक्स पे जो भी अल्फ़ाबेट है, मतलब स्टार्टिंग में जो भी अल्फ़ाबेट है, वो चेक कर रहे हैं कि वो ए ई आई ओ यू में नहीं होना चाहिए, मतलब वो वॉवेल नहीं होना चाहिए। इसलिए हमने मेंबरशिप ऑपरेटर यूज़ किया है नॉट इन। अगर वो नहीं है, मतलब ये कंडीशन अगर ट्रू होता है, तो हम काउंट वेरिएबल को एक से इंक्रीमेंट कर देंगे। फाइनली उसे हमें प्रिंट करना है। तो फर्स्ट लाइन तो स्टार्ट हो रही है ए एन से, तो ये काउंट नहीं होगी। सेकेंड लाइन स्टार्ट हो रही है डब्ल्यू से, सो ये काउंट होगी। नेक्स्ट लाइन भी ए से स्टार्ट हो रही, तो ये काउंट नहीं होगी। इस तरह हमारा काउंट होगा 1। हम यहाँ पे भी सेम ही लॉजिक यूज़ कर रहे हैं, हमारी कंडीशन सिर्फ डिफरेंट होगी। सो लेट्स एग्जीक्यूट दिस प्रोग्राम एंड क्रॉस चेक आर आउटपुट। आउटपुट से हमें ये तो पता चल रहा है कि नंबर ऑफ लाइन्स नॉट स्टार्टिंग विथ एनी वॉवेल 1 है। तो इस तरह हमारा ये भी प्रोग्राम करेक्ट आउटपुट डिस्प्ले कर रहा है। इन केस अगर आपको सेंटेंस में लोअर केस वॉवेल्स चेक करना है, तो आप इसके साथ लोअर फंक्शन या फिर अपर फंक्शन अकॉर्डिंगली यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी कैरेक्टर हम यहाँ पे सिलेक्ट कर रहे हैं वो पहले लोअर केस में चेंज हो जाएगा और फिर हम उसे यहाँ पे सर्च कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें अब स्मॉल केस ए ई आई ओ यू देना होगा। तो अब तक हमने काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं जो बेस्ड ऑन थे टेक्स्ट फाइल पे। जनरली ये क्वेश्चन 3 मार्क्स में पूछे जाते हैं, कभी कभी ये 2 मार्क्स में भी आ सकते हैं। मैक्सिमम टाइम हमें पूछे जाते हैं क्वेश्चन बेस्ड ऑन काउंटिंग, जिसमें हमें स्पेसिफिक वर्ड को काउंट करना होता है। हमें जब भी वर्ड्स काउंट करना है तो फाइल का डेटा हम रीड कर रहे होंगे यूजिंग रीड फंक्शन। जब भी हम रीड फंक्शन यूज़ करते हैं तो डेटा हमें मिलता है इन द फॉर्म ऑफ स्ट्रिंग। जब हमें लाइंस काउंट करने होते हैं तब हम यूज़ करते हैं फॉर लूप का। फॉर लूप से हम एक्सेस करते हैं फाइल कंटेंट लाइन बाय लाइन। इससे हमें डेटा मिल रहा होगा इन द फॉर्म ऑफ लिस्ट। अगर काउंटिंग नहीं है तो हमें प्रिंटिंग के भी क्वेश्चन आ सकते हैं। हमें प्रिंट करनी होगी लाइन विद द स्पेसिफिक वर्ड, जैसे हमने प्रिंट किए थे लाइंस स्टार्टिंग विद यू, या फिर कैरेक्टर से भी हो सकता है जैसे कैपिटल टी। इस वीडियो में हमने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उसमें इम्पॉर्टेंट फंक्शन तो था स्प्लिट फंक्शन। स्प्लिट फंक्शन से हम स्प्लिट कर रहे होंगे फाइल का डेटा इनटू वर्ड्स, जिससे हमें सर्च करने में इजी होगा। आपके पास और भी कुछ क्वेश्चंस होंगे तो आप उसे सॉल्व कीजिए। इफ़ यू वांट मी टू सॉल्व एनी क्वेश्चन फॉर यू, लेट मी नो इन द कॉमेंट्स बिलो। एंड दैट्स द रैप फॉर टुडेज एपिसोड। We took on the challenge to solve those tricky 2 marks and 3 marks questions. Give yourself a round of applause. We absolutely nailed it. Thank you so much for watching this video. I hope you found it helpful and informative. Now, let's talk about what's coming up in our next video. We are going to solve those high value, challenging 4 marks and 5 marks questions.
Remember to subscribe the channel and turn on the notification bell so you will never miss an update. Until next time, keep practicing, stay healthy. I will catch you in the next video.